तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं कीबोर्ड टेस्ट की। कुछ लोगों का डाउट रहता है कि मेरा ये बटन खराब हो चुका है, काम नहीं कर रहा है, कैसे पता करें। तो उसके लिए कुछ भी नहीं करना है। अपने सिस्टम में जो भी या सिस्टम लैपटॉप में आप कीबोर्ड यूज़ कर रहे हैं उसके लिए अटैच करना है। करने के बाद अपना गूगल ब्राउज़र जो भी है क्रोम, आप उसके लिए ओपन करेंगे। सिंपली यहाँ पे आपके लिए डालना है टेस्ट कीबोर्ड। टेस्ट कीबोर्ड डालेंगे और आप यहाँ पे पहले ही जो वेबसाइट है उस पर आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने एक इस प्रकार का कीबोर्ड ओपन होकर आ जाएगा। आप इसमें जो भी आप अपने बोर्ड की की दबाएंगे तो वो आपके लिए पता चल जाएगा कि वर्क कर रहा है कि नहीं। आप देख सकते हैं कि जैसे मैं ये कर रहा हूँ तो देख सकते हैं मेरे जो की काम कर रहे हैं, तो वो इस पे बता रहा है कि हाँ ये की आपकी सही है। तो ऐसे आप पता कर सकते हैं कि मेरे कौन कौन सी की लैपटॉप या कीबोर्ड के सही हैं, कौन से सही नहीं हैं। तो ऐसे आप इनकी से पता कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। जो भी और डाउट हो आपके लिए, जो भी प्रॉब्लम आ रही हो, कोई किसी फार्म को लेके आ रही हो या कोई भी आपके लिए प्रॉब्लम है कि समझ में नहीं आ रहा है क्या करूं, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें। मैं उस टॉपिक पर वीडियो बनाऊंगा। थैंक यू।